إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے اشبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد المصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم برادران اسلام نوجوان دوستو بزرگوں اور بھائیو شوال کی آج دوسری تاریخ 1442 ہجری 14 مئی سن 2021 عیسوی عید العید مبارک کا آج دوسرا دن ہے اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ان اعمال کو جو ہم نے رمضان مبارک کے اندر بڑی لگن اخلاص جوش ولولے محبتوں کے ساتھ اللہ کو خوش کرنے کے لیے ادا کیے ہیں اللہ عز و جل انہیں قبولیت کا درجہ نصیب فرمایا میں اپنی طرف سے اس وقت بر صغیر کے اندر بھی عید الفطر کی نماز ادا کر کے لوگ خوشیاں اور محبتیں آپس میں تقسیم کر رہے ہیں میں اپنے صمیم قلب سے دل کی گہرائیوں سے سب کو اور پورے عالم اسلام کو عید کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے یہ کہوں گا تقبل اللہ منا ومنکم صالح اعمالنا اللہ ہمارے اور آپ کے تمام نیکیوں کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ یہ ایام یہ ساعتیں یہ گھڑیاں یہ خوشی و مسرت کے لمحے ہماری زندگی میں بار بار لائے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی طرح سے اپنی رضا اور خوشی کو پانے کے لیے اس کے احکام کی تعمیل اور اس کے احکام کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین آج کا جو موضوع ہے میں مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ عید کے بعد یا رمضان مبارک کے بعد جو ابھی کل ہم نے عید کی نماز ادا کی ہے اور اللہ رب العزت کا یہ فضل اور اس کا احسان کی اس نے مسلسل اسلام کے جو بنیادی ارکان ہیں ان ارکان میں ہمیں کنٹینیو رکھا ہوا ہے 5 بنیادی ارکان ہیں کل میں شہادت پہلا استمب ہے پہلا پلر ہے پہلا ستون ہے اسلام کا کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اسی طرح میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں یہ پہلا کھمبا ہے پہلا ستون ہے جس کے کہہ لینے کے بعد انسان اسلام میں داخل ہوتا ہے یہ اگر اقرار دل سے زبان سے نہ کرے اپنے عمل سے اس کا اظہار نہ کرے تو پھر وہ نماز بھی روزے بھی حج بھی زکات بھی کچھ بھی کر لے وہ مسلمان ہو سکتا نہیں
उसके बाद चार बुनियादी अरकान हैं, इकामुस्सलाह नमाज कायम करना, जिसके बारे में यह है कि अगर नमाज आदमी नहीं पढ़ता है, रोजे हज ज़कात भी कर ले तो उसका कोई फायदा नहीं, क्योंकि नमाज की दुरुस्तगी पर ही दीगर आमाल की दुरुस्तगी ये कायम होता है। इसलिए नमाज की हिफाजत करना यह बहुत जरूरी है। नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं दिया गया कुरान में, बल्कि नमाज की हिफाजत करने का, नमाज को कायम करने का हुक्म दिया, जिसको मुसलसल किया गया, अकीमुस्सलात, नमाज को कायम करो, इसको मुसलसल अदा। और दूसरा और तीसरा है ज़कात अदा करना साहब मालिक के निसाब का, और चौथा रमजान मुबारक का रोजा रखना एक महीने का, और पांचवा हज बैतुल्लाह करना। हम इन दोनों रोजे से निकले और कल हम हज के रुकन में दाखिल हो गए, कल से हज फर्ज हो चुका, यकुम शव्वाल से, गोया एक इबादत से निकलकर दूसरी इबादत में हम दाखिल हो चुकी। अल्लाह तबारक व तआला का ये फजल है कि जिसने हम सबको इस्लाम की नेमत अता फरमाई, इसका शुक्र न करो, वल्लाह बतला रहा उसका शुक्र न करो, वरना अल्लाह खुद फरमाता है कि जो लोग अल्लाह तबारक व तआला के साथ कुफ्र करते हैं, शिर्क करते हैं, नहीं मानते, उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, वो जानवर हैं बल्कि जानवरों से भी बदतर। तो ये अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने हमें और आपको इस्लाम की समझ, अपनी मारिफत अदा फरमाई, अपने नबी की मारिफत, अपने कुरान की मारिफत, अपने रसूल के बातों की मारिफत, जन्नत की मारिफत, जहन्नम की मारिफत, ये सारी चीजें अल्लाह ने हमें बतलाई। हमारा दिमाग, हमारा दिल कभी खाली नहीं रहना चाहिए, अल्लाह ने हमें कंटिन्यू अपने पास खींचने के लिए, अपने से करीब करने के लिए ऐसे साबते, ऐसे वसूल और ऐसे कानून रखे हैं कि अल्लाह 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 गौर करें तो वल्लाह अल्लाह के शुक्रिये के अल्फाज हमारे पास नहीं, हम शुक्र नहीं अदा कर सकते अल्लाह ताला, वरना खाली लोग जो हैं जिनके पास कुछ भी नहीं, इस्लाम जिनके पास नहीं है टोटली, इस्लाम के अलावा जितने लोग यहां बस दुनिया के अंदर रहते और बसते हैं, आप देखें कि सबसे ज्यादा कत्ल उनके अंदर, सबसे ज्यादा खुदकुशी आत्महत्या उनके अंदर, खुद को गिरा टेंशन उनके अंदर, परेशानी उनके अंदर, बला उनके अंदर, मुसीबत उनके अंदर, जिन भूत परे, चलती हुई बिल्लियां अगर रास्ता काट जाती हैं उनसे भी खौफ ज्यादा हो जाते हैं, पत्ते अगर कहीं खड़क गए तो उनका दिल लरस जाता है, इस कदर खौफ ज्यादा। लेकिन मोमिन, यही ये इस्लाम की दौलत है कि जिसने आपको अल्लाह तबारक व तआला का यकीन अपने दिल में इस कदर बिठा दिया है, इस कदर बिठा दिया है कि आपका अकीदा इतना मजबूत करने कर दिया है इस्लाम ने कि अल्लाह जब तक वमा तशाउन इल्ला अन यशा अल्लाह, कायनात कुछ भी नहीं कर सकती कितनी भी वो चाह ले, जब तक अल्लाह की चाहत और अल्लाह की मर्जी ना, पत्ता भी नहीं हिल सकता उसके हुक्म के बगैर पत्ता भी। ये वो अकीदा है जो आपके सीने के अंदर अल्लाह ने दिया हुआ है कि तुम एक जर्रे के बराबर भी हरकत करते हो, तुम्हारे दिल के अंदर जो धड़कन है, धड़कता हुआ जो दिल है, वो सातों आसमानों के ऊपर जो अल्लाह है, अल्लाह वहां है जो सातों आसमानों के ऊपर अपने अर्श पर है, वो मुस्तवी है, जलवा वहां मौजूद है, वो अल्लाह ताला बुलंद है, वहां से वो आपके सीने की एक एक फर्द के धड़कनों को सिर्फ देखता नहीं सुनता भी है। वह लतीफुल खबीर, वो इंतहाई लतीफ, इंतहाई बारीक और बाखबर है, जर्रे जर्रे से बाखबर है। ये अकीदा इस्लाम ने हमको दिया है, यही तो अकीदा है जो रमजान ने आपके दिल में एक महीने से पक्का किया कि आपने मुंह में पानी लिया भी, कुल्ली भी आप हिला भी रहे हैं, हल्क भी सूखी हुई है, दिल भी चाह रहा है कि पानी का घूंट अंदर जाए तो गला और दिल तर हो जाए, लेकिन आपका दिल नहीं कह रहा है कि इस पानी को अंदर लिया जाए, बल्कि आप उसी खौफ और उसी रब के अकीदे पर कि भले कोई नहीं देख रहा है लेकिन सातों आसमानों के ऊपर हमारा रब हमें देख रहा है, आप पानी को बाहर कर देते हैं, पानी ही नहीं बाहर करते बल्कि पानी के बाद जो थोड़ा बहुत बकाया रहता है ना वो भी पिच से मार देते हैं कि एक कतरा भी हलाल है मगर हमारे लिए इस वक्त हराम है, ये हमारे अंदर दाखिल ना होने पाए।
यही वो अकीदा है जो रमजान ने हमको दिया है, रमजान और मुबारक ने हमको दिया है। इस स्कूल से हमने यही जहन दिया, ये वो अकीदा है जो जिंदगी के हर लम्हे हर कदम पर आपके काम आने वाला है। जिसके दिल में ये एहसास पैदा हो जाए, जिसके दिल में ये सोच पैदा हो जाए, जिसके दिल के अंदर ये यकीन कामिल हो जाए कि मेरा रब मेरी निगरानी कर रहा है, देख रहा है, रब काबा की कसम है वो कभी जराइम का खूगर नहीं हो सकता, वो कभी बदकारी नहीं कर सकता, वो कभी जिनाकारी नहीं कर सकता, वो कभी सूदखोरी नहीं कर सकता, वो कभी अपनी जुबान से कोई गलत बात निकाल नहीं सकता, कभी किसी की चोरी नहीं कर सकता, कभी गलत निगाहें कभी कहीं था नहीं सकता। अगर उसका यह एहसास, भले वो रात की तारीखियां हो, भले वो उसका अपना शहर ना हो, भले वो उसका गांव ना हो, भले वो उसकी बस्ती ना हो, भले उसका वो मुल्क ना हो, भले उसके जान पहचान वाले कहीं ना हो, उसके बावजूद भी, क्यों, जान पहचान वालों में जुर्म करना आदमी डरता है, लेकिन ऐसी बस्ती जहां उसको कोई नहीं जानता वहां जुर्म करने से आदमी कतान गुरेज नहीं करता, डरता नहीं है, कौन जानने वाला है यहां हमारा पहचान का है, लेकिन वहां भी वो कोई भी जुर्म करने से वो रुकता है, क्योंकि उसका दिल, उसका ईमान, उसका अकीदा, उसकी आस्था ये कहती है कि कोई नहीं है लेकिन रब तो है, मेरा मालिक तो देख रहा है ना। बात समझ में आई अजीजाने गिरामी? बस इसी की हिफाजत कर लो, इसी की हिफाजत कर लो, जिंदगी संवर जाएगी। ईद के बाद हमें पूरा साल, अगले साल तक जिंदगी भर बस यही एहसास है, यही एहसास, इसी को समेट के रखो। एक अकलमंद किसान, एक अकलमंद ताजिर जिसने मौसम में फसल फसल के लिए मेहनत की है, हल चलाए हैं खेतों के अंदर, सुबह और शाम जिसने पानियों के जरिए से अपने खेतों को सींचा है, और इस हद तक मेहनत और जिद्दोजहद की है कि फसल भी कट चुकी और उसके मर्जी के मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह उसके घर में गल्ले भी आ गए, खलियान के अंदर रास जमा है गल्ले की, ऐसे ही वो नहीं छोड़ देता उसको, उन गल्लों को बड़ी मेहनत से उसने जमा किया है, ऐसे ही खलियान में चौपानों के लिए, चरिंद परिंद के लिए, लोगों के लिए वो ऐसे ही खलियान में नहीं छोड़ देता, क्या करता है, उसको साफ सफाई करके वहां से वो ला करके अपने अपने कोठलों में रखता है, महफूज जगहों में, गोडाउनों में, गोनियों में, बोरियों में ला ला करके हिफाजत से रखता है, चूहों से बचाने के लिए दवाएं, काक्रोच, कीड़े मकूड़े मुख्तलिफ अंदाज से उस गल्ले को सेफ करने के लिए वो मुख्तलिफ तौर और तरीके बनाता है, ऐसे तरीके कि ताकि उसके गल्ले को कोई नुकसान न पहुंचा सके। आपने भी एक मौसम में एक मेहनत की है, आमाले सालेहा रमजान मुबारक के अंदर जो आपने किए हैं, चाहे वो सदके हों, चाहे वो खैरात हों, चाहे वो हमदर्दियां हो, चाहे वो लोगों से को माफ करना हो, लोगों से मोहब्बतें हों, चाहे वो रिश्ते नातों को जोड़ना हो, चाहे दोस्ती और अहबाब को फरोग देना हो, चाहे वो गरीबों और मिस्कीनों की मदद करनी हो, चाहे यतीमों के सरों के ऊपर हाथ रखना हो, भूखों को खाना खिलाना हो, रोजेदारों को इफ्तारी करानी हो, जो भी छोटे से छोटा भी अमल, जिक्र हो, अस्कार हो, इबादत हो, कुरान की तिलावत हो, जो भी हो, रुकू हो, सजदे हो, कयाम हो, जो भी आपने किए हैं, ये आपका रसूलमान है। महीना भर अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के नबी ने फरमा, शैतान जो सरकश शैतान है वो कैद कर लिए जाते हैं, लेकिन अजीजा ने गिरानी शैतान खुल चुका है, चोर खुल चुका है, अपने जेल से निकल चुका है, हथकड़ियां उसके हाथों से बेड़ियां छोड़ दी, अब वो जो कुछ भी आपने रास कमाया है इस कमाई के ऊपर अब उसके डाके पड़ेंगे, किसी न किसी तरह से आपके आमाल को बर्बाद करके आपको भिखारी बना सकता है, बनाने के लिए वो हर मुमकिन आपके पीछे लगा हुआ है, 24 घंटे आपको किसी न किसी तरह से, किसी न किसी तरह से वह आपको जलील और रुसवा और अल्लाह की नजर में कबतर साबित करने के लिए कोशिश कर रहा, जिस तरह वो मर्दूद हो गया अल्लाह की नाफरमानी करके। وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ, जिस तरह इबलीस ने सजदा न करके रब की नाफरमानी करके वो काफिर हो गया, मर्दूद बारगाह रब्बुल इज्जत हो गया, रब की बारगाह से धुतकार दिया गया, जहन्नमी हो गया,
वो चाहता है कि मेरी तरह सारी दुनिया, इंसानियत जितनी भी है, जिन्न जितने भी हैं, सब मेरे पैरोकार हो जाएं, जिस तरह मैं जहन्नम में हूं इसी तरह ये भी जाना है। इन शैतान लकुम अदुकुम मुबीन, अल्लाह ने फरमाया शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। तुमने जो कमाया है रमजान भर, नेकियां जो कमाई हैं, अब इसको वो लूटने में लगा हुआ है, और न जाने कितने लोगों के कुछ ना कुछ आमाल को लूट भी चुका होगा वो इन्हीं दो दिनों के अंदर। अपना अपना मुहासबा करो, गरेबानों में डाल डाल करके सोचो कि रमजान के अंदर कितने नेक और सालेह थे आपके, एक कतरा पानी का हलक के नीचे डालना आप गवारा नहीं करते थे। पानी का कतरा आप समझते, हालांकि वो नापाक नहीं है, पाक पानी था, लेकिन अल्लाह की नाफरमानी थी। अगर एक कतरा पानी भी हलक के नीचे आप डालते तो आप लरस जाते थे, डरते थे कि मेरा रब देख रहा है। लेकिन न जाने कितने ऐसे बदनसीब होंगे कि रमजान के जाते ही न जाने कितने लोगों के हक और हकूक, हराम चीजें, कतरा नहीं बल्कि ढेर के ढेर, टंकियों की टंकियां, लाट के लाट हजम कर गए, हजम कर रहे होंगे, लेकिन उन्हें एहसास नहीं। क्या वो ये सोचते हैं कि अल्लाह सिर्फ रमजान में ही देखता है? क्या अल्लाह सिर्फ रमजान ही के लिए है? रमजान के बाद अल्लाह नहीं है? लगता तो ऐसे ही लोग यही सोचते हो। अजीजा ने गिरामी, जो अल्लाह रमजान में था, जिस अल्लाह की का खौफ आपके दिल में रमजान में था, जिस अल्लाह का डर आपके दिल में रमजान में था, आज भी वही अल्लाह है, कल भी वही अल्लाह है, और कयामत तक वही अल्लाह कायम हो जाएंगे, आपकी निगरानी कर रहा है। इसलिए मेरी गुजारिश है और मेरी दरखास्त है अजीजा ने गिरामी की, जो फसल आपने बोई है, जो काटी है, जो आपने हिफाजत, अब इसकी हिफाजत शहर दीवारियों को मजबूत बनाओ ताकि शैतान इसके अंदर नकब जनी न कर सके, शैतान आपको बहला न सके, शैतान आपको फुसला न सके, शैतान आपको गुमराह न कर सके। और सबसे बड़ा दरवाजा एक तो यह है कि इधर से सुराख करो दीवार से, उधर से सुराख करो दीवार से। पिछले जमानों में चोर डाकू जो थे वो नकब जनी किया करते थे, दीवारें फोड़ फोड़ कर अंदर आते थे। एक तरीका तो यह है चोरी करने का, दूसरा तरीका है मेन डोर ही खोल दो, घुस जाओ, लूट लो, है कि जानते हैं मेन डोर खोलने का नतीजा क्या होता है? फिर पूरा घर ओपन होता है, कोई चीज महफूज नहीं रहती, चोर जो चाहता है लेके जाता है। वो मेन डोर है शिर्क बिल्लाह। शैतान ये चाहेगा कि ज्यादा मेहनत ना करनी पड़े आपको, किसी भी तरह से, कहीं भी किसी भी तरह से बहला कर, फुसला कर, किसी मुसीबत में, परेशानी में, इनके उनके चक्कर में ले जाके किसी गैरुल्लाह की चौखट के ऊपर आपको झुका दे, जाओ ना ले जाए वहां पे, यहीं पे कह दे ए फला बाबा हमारी मदद करो, खलास खत्म। जैसे रोशनाई से आपको चीज लिखते हैं, पानी डाल दे सारी रोशनाई खलास साफ हो जाती, तख्ती कैसे हम धुलते थे साफ कर देते थे, पूरी तहरीरें मिट जाती थी। इसी तरह से ये शिर्क बिल्लाह वो बदतरीन अमल है जिसके बारे में नबी ने फरमाया था, या मुआज ला तुशरिक बिल्लाह व इन कुतिलता हुर्रिका, मुआज अल्लाह के साथ कभी शिर्क नहीं करना, चाहे तेरी टिक्का बोटी उड़ा दी जाए, चाहे तुझे आग में खौलते हुए कड़ाहों में आग में डाल दिया जाए, लेकिन अल्लाह के साथ कभी शिर्क नहीं करना। शिर्क ज़ुल्म अज़ीम, शिर्क ये बहुत बड़ा गुनाह है। ये शैतान इस फिक्र में है, लगवाए करवाए सबसे, और लोग कर रहे होंगे, ईद की नमाज पढ़ते हैं सज धज के, अपने बेटियों को बहुओं को दरगाहों पे भी ले जाते, निकाह हुआ, शादी हुई, हमने देखा शादी हुई, शादी की मुबारकबादी देने के लिए इधर से उधर, उधर से उधर लोग ले जाते हैं अपने बहुओं को, अपनी बेटियों को वहां सजदे करवाते हैं जियारत करवाने के लिए। समझ में आई कि नहीं आई बात? याद रखो, दरगाहों मजारों पर या घर ही के अंदर गैरुल्लाह की इबादत, उनको पुकारना ये इर्तिदाद है, मुर्तद है आदमी, आदमी काफिर हो जाता है, मुशरिक हो जाता है। उसकी नमाज, उसके रोजे, उसके घट्टे, उसकी दाढ़ियां, उसके अमामे, उसके पगड़े कुछ काम नहीं आएंगे, सब बर्बाद। याद रखो, शिर्क बिल्लाह एक ऐसा गुनाह है जो सारी जिंदगी को फूंक कर राख कर देता है,
سارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے. توبہ کرو, یہ وہ بڑا دروازہ ہے کہ تمہاری کمائیاں شیطان اسی کے ذریعے سے ہضم کروا دے گا, ختم. اور کتنے کے ہو گئے ہوں گے رمضان بھر اللہ اللہ, اس کے بعد یا رسول اللہ اور یا غوث اور یا فلاں یا علاں یا حجویری یا اجمیری یا ڈکانی یا فلانی, پہنچ گئے ہوں گے سب, ختم. اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت عطا فرمائے, شکر ادا کرو کہ الحمدللہ. سنو, باپ موجود ہے نا, بعد میں آدمی روتا ہے جب باپ نہیں رہتا ہے. کیوں؟ اب ڈانٹنے والا کوئی نہیں رہا, روکنے والا کوئی نہیں رہا, ٹوکنے والا کوئی نہیں رہا. وہ ڈانٹتا ہے روکتا ہے کیوں؟ اس کے دل میں اس تمہاری محبت ہے. وہ نہیں چاہتا کہ میری اولاد ضائع ہو, وہ نہیں چاہتا میری اولاد کو ایک کانٹا بھی اس کے تلوے میں چبھے. اس لیے وہ غصہ ہوتا ہے, ڈانٹتا ہے, مارتا ہے, پیٹتا ہے, پھٹکارتا ہے. جب وہ مر جائے گا, کوئی نہیں رہے گا ڈانٹنے والا, تب تمہیں احساس ہوگا. آج تو ہمیں کوئی منع کرنے والا بھی نہیں, ہمیں تو مشورہ دینے والا بھی نہیں, ہمیں تو تسلی دینے والا بھی نہیں. ہمارے سامنے کوئی مشکل آئی, ہم جائیں تو جائیں کہاں, کس سے پوچھیں؟ میرا باپ ہوتا تو کم از کم اسے مشورہ کرتا, اپنا دل کا درد اس کے بیان کرتا. سوچو, پوچھو ان لوگوں سے جو جن کے سروں سے باپ کا سایہ اٹھ چکا ہے, کتنا اہم ہوتا ہے باپ, بھلے وہ بوڑھا ہے, بھلے وہ دروازے پہ بیٹھا ہے. اللہ کی قسم, تمہاری بہو بیٹیاں اندر ہیں, بہنیں بیٹیاں سب بیوی بچے اندر ہیں, لیکن دروازے پر ایک بوڑھا باپ بھی بیٹھا ہوا ہے. رب کعبہ کی قسم ہے, تمہارا دل اطمینان کے ساتھ کہیں بھی رہو گے, مطمئن ہو کر کے اپنی زندگی گزارو گے, میرا باپ ہے. سمجھ میں بھائی بات آئی کہ نہیں آئی؟ تو الحمدللہ اللہ تعالی نے آپ کو اسلام جیسی جو نعمت عطا فرمائی ہے, عزیزان گرامی, اس نعمت کی حفاظت کرو. جو اعمال آپ نے کیا ہے اس کی حفاظت کرو. جو غمخواریوں کے جذبے آپ کے اندر پیدا ہوئے, اسے مسلسل قائم و دائم رکھو. آپ نے غریبوں کی مدد کی, آپ نے صدقہ خیرات کیے, آپ نے بڑی فراخ دلی سے سخاوتیں کی, کرم کی, بلکہ اس کو جاری رکھو. یہی رمضان المبارک کا درس ہے, اس کی حفاظت کرو. عقل مند تاجر وہی ہوتا ہے جو بزنس کی ختم ہونے کے بعد, موسم تجارت ختم ہونے کے بعد اپنی مال کا محاسبہ کرتا, حساب کرتا ہے, میں نے کتنا کھویا, کیا کھویا اور کیا پایا, اور کس کو سیف کرنا ہے کتنے حد تک. تو عزیزان گرامی, کما تو لیا آپ نے, کمائی کر لی, لیکن آپ کا مال کھلا ہوا ہے, شیطان اس کے اوپر قابض ہو سکتا ہے. اس لیے عقیدہ توحید کی چہار دیواری سے اپنے ان اعمال کی حفاظت کرو. پھر چھوٹے چھوٹے جو سوراخ ہیں انشاءاللہ تعالی وہ بھی دھیرے دھیرے بند کرنے کی کوشش کرو, ان سے اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوگا. لیکن بڑا دروازہ اگر کھلا ہوا ہے, یاد رکھو پورا مال آپ کا جا سکتا ہے ایک لمحے میں. جیسے کمپیوٹر کے اندر ایک کلک کرو, ایک بٹن دباؤ, پورا میٹر رائے, بالکل اسی طرح ڈیلیٹ ہو جائے گا آپ کا پورا عمل, برباد ہو جائے گا. شرک باللہ وہ عظیم ترین گناہ ہے. اس لیے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عید کے بعد یہ موسم جو آیا ہے بچانے کا موسم ہے, حفاظت کرنے کا موسم ہے. اب آپ نے اتنے دن محنت کی, اب سال بھر اللہ سے قبولیت کی دعا کرو, اور اسی طرح سے اس کے حفاظت کی دعا کرو. اور جو اعمال آپ نے کیے ہیں, قیام اللیل کیا ہے الحمدللہ, اب اس کے تھوڑے عادی ہو گئے تو اب اور عادی بناؤ, اس کو جاری رکھو. کبھی بھی سونے سے پہلے یہ نہ کہو کہ تہجد کی نماز تو 2 بجے 3 بجے کے بعد ہے, کون اٹھے گا. نہیں, تہجد قیام اللیل, تراویح, یہ سب ایک ہے, اور یہ عشاء کی نماز سے لے کر کے صبح صادق تک جب بھی دل میں آئے اٹھو, 2 رکعت 4 رکعت 8 رکعت پڑھ کے وتر پڑھ گئے سو جاؤ, اس کو جاری رکھو. روزہ ختم نہیں ہوا, روزہ پیر کو جمعرات کو ہر ہفتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے. آپ کو الحمدللہ ابھی پیٹ آپ کا سکڑ چکا ہے, آپ اس کے عادی رہو, جاری رکھو. 12 13 14 کو ایام 20 ہے ہر مہینے میں, اللہ کے نبی روزہ رکھا کرتے تھے, اس کو بھی جاری رکھو. اللہ ہمیں بھی آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے, قیام اللیل کو بھی, روزے کو بھی, صدقہ خیرات کو بھی. یہ سب بند نہیں ہوئے دروازے, یہ سب جاری ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الصدقۃ تطفی غضب اللہ, صدقہ اللہ کے غضب کو, اللہ کے غصے کو اسی طرح سے بجھا دیتا, ختم کر دیتا ہے. کما یطفئ الماء النار, او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
जैसे दहकते हुए अंगारों पर चलते हुए शोलों पर पानी डाल दो तो पानी आग कैसे ठंडी हो जाती है, ऐसे ही अल्लाह का गुस्सा सदका और खैरात करने से ठंडा हो जाता है। अल्लाह अल्लाह के नबी ने फरमाया तदाऊ मरदाकुम बिसदकातिकुम, लोगो अपने अपने मरीजों का इलाज सदका और खैरात से भी करो। तुमने तो सब डॉक्टर ही को जेब में भर दिया, 2 लाख 5 लाख 10 लाख हार्ट का, इसका, कोरोना का, एक एक सिलेंडर का। तुमने कभी अल्लाह को पुकारा, गिड़गिड़ाया अल्लाह से, रोया कभी आप अल्लाह इस सोच से हमका हमारी हिफाजत फरमा हमारे घर वालों की? रो गिड़गिड़ाओ और अल्लाह की राह में सदका करो इन डाकुओं को देने से बेहतर कि अल्लाह की राह में उन यतीमों बेवाओं जरूरतमंदों हाजतमंदों जो तुम्हारे दरमियान मौजूद है लेकिन तुमसे मुंह खोल के नहीं कह सकते, उनकी इज्जत नफ्स, उनकी शराफत, उनकी खुददारियां, उनको भी चुपके से उनके घरों में एक बोरी आगे डाल दो, उनकी जेबों में डाल दो। हैं ये है वो अल्लाह पसंद फरमाता है अदा। अल्लाह तुम्हें भी तुम्हारे आल औलाद को भी उन डाकुओं में जो लाख खर्च करते हो कम ही कम में अल्लाह कभी तुम्हें बीमार ही नहीं करेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जो लोग नहीं देते देख लो जाके मिन्नत और समाजत करके डॉक्टर के जूते तलवे छाट कर पैसे भी देकर उसके सामने हाथ जोड़ के खड़े रहते हैं। अल्लाह की कसम बता रहा, चोर का थल धन जिसको कहते हैं ना, बखील का धन चंडाल खाता है, तो ये खाने वाले मौजूद हैं हॉस्पिटल। इसलिए अपने मरीजों के और ये जो हालात हैं इस वक्त सदके और खैरात ही करने के हैं, दो उनको, भूखे हैं लोग, परेशान है लोग, उनकी जरूरतें हैं नहीं पूरी हो पा रही हैं, मजबूर है। तो अल्लाह ताला ये जो रमजान मुबारक में आपने किया है इसको भी जारी और सही। तीसरी चीज मैं आपको बड़े पते की बताऊं, जल्दी आपको कोई बताएगा नहीं, ये मैं पते की बात बता रहा और तजर्बेकारों की तजर्बों से भी ये बात वाजह है और आपने भी तजर्बा किया होगा तो आपको भी यकीन आएगा। अल्लाह के साथ तिजारत करो, अल्लाह को अपनी तिजारत का पार्टनर बनाओ, अपनी तिजारत का साझीदार बनाओ, अपनी मेहनत का साझीदार बनाओ। कैसे? ये जो आप मेहनत कर रहे हो ना, मजदूरी कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, दुकान चला रहे हो, मकान चला, जो भी कर रहे हो, ये दिल में नजर नहीं है, नजर मत मांगो, बस ऐसी दिल में कहो कि अल्लाह इंशाअल्लाह ताला अगर ये अगर मगर नहीं बल्कि मैं जो ये काम कर रहा हूं इसमें 1% 2% 100 रुपए में 2 रुपया 2 रुपया 3 रुपया 4 रुपया 5 रुपया मिसाल के तौर पर अगर हमारे 100 रुपया मिलता है एक दिन में तो 5 रुपया मैं अल्लाह की राह में खर्च करूं, बस 2% 3% से निकाल लो, ये नीयत कर लो कि मैं ये अल्लाह ताला की राह में खर्च करना देना, ये उसका हक है। ये मिंबरे रसूल से ये बात मैं अर्ज कर रहा हूं, नीयत अगर आपकी खालिस है इंशाअल्लाह कभी आपको खसारा हो सकता इंशाअल्लाह अल्लाह, क्योंकि आपने अल्लाह को अपना साझीदार बनाया है। आपके माल की हिफाजत कौन करेगा? खुद अल्लाह, उसमें बरकत देगा इंशाअल्लाह ताला, तजर्बा करके दो। लेकिन सब कुछ हम ही खाएं, हमारे ही आल औलाद खाएं, हम ही सब बस हल में मजीद आने दो, एक बिल्डिंग दो बिल्डिंग, एक कंपनी दो कंपनी, एक फैक्ट्री 10 फैक्ट्री, सिर्फ तुम्हें अपने और अपने बीवी बच्चे याद आएंगे। याद रखो मरने के बाद तुम्हारी जायदाद बटेगी और मैंने इसी मिंबर से बताया है कि तुम्हारे लिए खर्च करना उनके लिए पहाड़ उठाने के बराबर होगा। कोई अगर कहेगा ना कि अपने बाप के लिए मस्जिद बनवा दो, अपने बाप के लिए इतना कर दो, सजदा अल्लाह की कसम तुम्हारी औलाद नहीं मानेगी उसके लिए। तजर्बा है, देखा है हमने, क्या देखा है नहीं, इसलिए अपने हाथ से अपनी जन्नत बना के जाओ, अपनी अपने तरफ से अल्लाह को राजी करने के जाओ, आल औलाद के ऊपर भरोसा। हाँ याद, तो ये बड़ी पते की बात है कि अपनी अपनी मेहनत में, चाहे तुम मजदूर हो, चाहे तुम ताजिर हो, चाहे तुम खुद मालिक हो, नौकर हो, जो भी हो, उसमें अल्लाह का एक हिस्सा मुकर्रर कर लो, खलास इंशाल्लाह महफूज हो जाओ इंशाल्लाह ताला। अल्लाह आपके आपके बाल बच्चों की हिफाजत फरमाए, ठीक है। अल्लाह अज़्ज़ा हमें अब आखिरी बात एक और कि रोजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान मुबारक के बाद जो आदमी 6 रोजे रखे, कितने? 6 रोजे,
शव्वाल के अंदर अंदर छह रोज कंटिन्यू भी नहीं, बल्कि एक हफ्ते में दो तीन ऐसे भी रख लो, या खास तौर से जुमेरात जुमे को रख लो, आम के आम गुठलियों के दाम छह रोजे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो रोजा ऐसे जैसे दहर का रोजा रखा है उसने, अल्लाह एक पूरे साल का रोजा उसने रखा है। अगर ये छह रोजे रमजान के बाद, अजीजाने किरामी अल्लाह मुझे भी आपको भी इसकी तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तो दोस्तों और भाइयों ये चंद मुख्तलिफ बातें, अल्लाह अज़्ज़ोजल से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको खुद को राजी करने की, अल्लाह को राजी करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हमारे मालों हमारे आमाल की और जो नेकियां हमने कमाई हैं अल्लाह इसकी हिफाजत की हमको तौफीक अता फरमाए, और जो कुछ भी नेकियां हम करते थे चाहे वो सदका खैरात तिलावत कुरान रुकू सजदे नवाफिल तहज्जुद रोजे इफ्तारी और ये वो जो कुछ खाना खिलाना पिलाना जिक्र और अस्कार, अल्लाह ताला इसे हमारी पूरी जिंदगी में हमें कायम और दायम रखने की हमें तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह हमें जो बीमार है उन्हें शफायाबी अता फरमा, और जो अल्लाह बेरोजगार हैं अल्लाह उन्हें रोजगारी अता फरमा, और जो रोजगार हैं उनके मालों में बरकत अता फरमा, उनकी जिंदगी में बरकत अता फरमा, उनके आला औलाद में बरकत अता फरमा, उनके सेहत वाफियत में बरकत अता फरमा, और जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं अल्लाह उन्हें उनका नेमल बदल अच्छे से अच्छा बेहतरीन से बेहतरीन अल्लाह उन्हें मुआवजा अता फरमा, बारे इलाहा अल्लाह उन्हें और खर्च करने की तौफीक अता फरमा, उनके माल और दौलत में और बरकत अता फरमा मौला, और अल्लाह इस कोरोना को पूरे आलम इंसानियत से अल्लाह तबारक व तआला दूर फरमा दे मौला, और अल्लाह हमें अमन और राहत और सुकून और शांति अता फरमा पूरी दुनिया के अंदर, और बारे इलाहा मस्जिद अक्सा की हिफाजत फरमा मौला, और गैब से अल्लाह तबारक हिफाजत फरमा मौला, और यहूदी जो जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं अल्लाह तबारक व तआला उनके ऊपर अपना कहर नाजिल फरमा गज़ब नाजिल फरमा, वो हैं ही मग़ज़ूब अलैहिम बोलो मग़ज़ूब अलैहिम अल्लाह मज़ीद उन्हें अल्लाह ज़लील व रुसवा फरमा दे मौला, अल्लाह मस्जिद अक्सा को आज़ाद फरमा दे मौला, अल्लाह मुसलमानों को हिम्मत और ताकत और कुव्वत अता फरमा मौला, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिम्मत और कुव्वत अता फरमा, मस्जिद अक्सा हमारी आबरू है हमारी इज्जत है हमारा ईमान है हमारी अजमत का की निशानी है हमारे नबी की मेहराज जो है जगह है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी हिफाजत फरमा, हमारा क़िबला अव्वल है अल्लाह ताला, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमा, अल्लाह उसे मोहब्बत करने की हमें तौफीक अता फरमा मौला, और अल्लाह तबारक व तआला हमारे आल औलाद हमारे बाल बच्चों हम अईज़ा क़ारिब दोस्त अहबाब अल्लाह सबकी गर्दनों को जहन्नम से आज़ाद फरमा मौला, और सबको अल्लाह तबारक व तआला नमाजी मुत्तकी परहेज़गार सहीहुल अक़ीदा किताब व सुन्नत के ऊपर मरने वाला जीने वाला और मरने के बाद भी उसी के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला हम सबकी मौत अता फरमा मौला, آمين يا رب العالمين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات الذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم